10 ऐसे पक्षी जो उड़ नहीं सकते। पेंगुइन दक्षिण गोलार्ध यानी कि सदर्न हेमिस्फीयर में पाए जाते हैं। काकपो तोते की एक असामान्य प्रजाति, ये न्यूजीलैंड में पाया जाता है। दुनिया का सबसे भारी तोता भी है। शुतुरमुर्ग ये पक्षी मुख्य रूप से अफ्रीका के सवाना प्रदेशों में पाया जाता है। ये दुनिया का सबसे बड़ा और भारी पक्षी भी है। कीवी न्यूजीलैंड का राष्ट्र पक्षी, ये पक्षी सिर्फ न्यूजीलैंड में पाया जाता है। फ्लाइटलेस कार्मोरेट, ये इक्वेडोर के गैलापेगोस द्वीप समूह के स्थानीय पक्षी हैं। ग्वाम रेल, ये अमेरिकी द्वीप समूह के मैरियल द्वीप समूह में ग्वाम क्षेत्र में पाया जाता है। ताकि न्यूजीलैंड में पाए जाने वाला एक स्थानीय पक्षी है। इनएक्सेसिबल आइलैंड रेल, ये पक्षी केवल ट्रिस्टन द्वीप समूह के दुर्गम ज्वालामुखी द्वीपों पर पाया जाता है। कैसोबरी, ये पक्षी पापुआ न्यू गिनी, इंडोनेशिया और पूर्वोत्तर ऑस्ट्रेलिया के उष्ण कटिबंधीय आर्द्र वर्षावनों पर पाई जाती है। तस्मानिया नेटिव रेन, ये पक्षी ऑस्ट्रेलिया के तस्मानिया राज्य में पाया जाता है।